जब गर्मियाँ गुजरने वाली हैं भाई साहब, तब इनको ख्याल आया कि हमने तो पैडों वाली मोटर भी लगवानी थी। गालब आ चक्को अज फिर लगन लगी जे साढ़े सिर एहसान उल्टा कारण कहते भैन थोड़ी मोटर आई लगन लगी जे तो थानू सौखा करन लगे। मतलब बहुत मेहरबानी सरकार, बहुत मेहरबानी। ये साड़ी मोटर ते साढ़े नाँ की मोटर लवाऊ ने। तो एक गल है ना, एक गल है चौधरी, एक गल है। बाकी बहुत गर्मी भाई साहब, बहुत गर्मी। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक एंड अदर व्लॉग। सफियान कमेना है कि नए व्लॉग के साथ, नए दिन के साथ, नए टाइम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। उम्मीद करता हूँ कि आप सारे वाल होंगे, खैर खैरियत से होंगे, हंसते मुस्कुराते होंगे। सदा हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, अपने और दूसरों के चेहरों पर मुस्कुराहटें बखेरते रहो भाई साहब। तो अल्हम्दुलिल्लाह जुमातुल मुबारक का बाबरकत दिन। अल्लाह पाक इस नेक दिन के तफैल साढ़े कबीरा सगीरा गुनाहां नूं माफ़ करे, सानू हक हलाल कमावन दी, खावन दी, हंडावन दी ते पचावन की हिदायत नसीब करे, आमीन। तो अल्लाह पाक उतना ही दे कि बंदा साथ अल्लाह को भी याद रखे। आज क्योंकि जुमे का दिन था तो आज जुमा पढ़ने की तैयारी की है, लेकिन उसको फ़ोन आ गया कि जुमा शुमेन छड़ नाल दा शैड तैयार करवा, मुर्गी पहली नूं जिमें भी करनी भी पहली नूं लाजमी शिफ्ट करनी। मैं ओके करो जी, तो बाय बाय कर दी थी। फिर फाइनली जिसके पीछे जुमे की नमाज भी छोड़ी कि कभी सानू अल्लाह ने पढ़ने की तौफीक दे ही छड़ी आई था। तो अभी ये जो अभी शेड तैयार हो रहा है, ये सीन पार्ट है। अभी मिस्त्री लगा हुआ है, 3-4 मिनट अभी रह गए लगाने वाले। इसके बाद अभी इसका दरवाज़ा लगना है, तो दरवाज़ा बनना है। ये छोटी सी खिड़की है बस, इधर से ये बड़ी बड़ी गोड़ियाँ शोड़ियाँ निकालनी है। लाल और लेवल किड्डा कमादा बंदा है, सही गल है। साथ भाई साहब जो शेड की इस सीलिंग में बल्ब शलब लगे हुए थे, अभी ये टैबूत जा के सट्टू है बाहर इन्हों की बर्बादी का। क्यों है दे सारा दिन खप खपे के बाद अभी भाई साहब थोड़ा सा आउटिंग पे निकला हूँ। थोड़ा सा मैंने बोला वो क्या कहते हैं, बाहर की दुनिया को भी देखा जाए। बड़े रोडां पे फुटपाथ सेंटर में चलते चलते दुनिया इंजॉय हो रही। देखने हैं कितना दी जाने इंजॉय करते करते फिर वापसी आना। तो फार्म तो ये कर्मा वाला पता नहीं, इस फार्म ने साड़ी जान कदों छड़नी। ये की चुदरी अच्छा पैप तो कोई कौमी खिलाना लभ गए। साड़ी किस्मत यार चबड़ पैप ही अंदर। जावा बेकरी के सामने भाई साहब खड़े होकर जूस पीने का कोई आपदा ही मजा है। पींदे हो आओ जी बिस्मिल्लाह, नहीं तो मैं तो पींदा पे चौधरी हूँ, मॉल इंजॉय करते हुए। अभी अभी भाई साहब ठीक ठाक किस्म की आंधी चली हुई थी, तो अभी हवा रुकी है। अभी भी थोड़ी थोड़ी चल रही है, लेकिन यह है कि अभी मौसम बड़ा कमाल का बन गया। अभी मैं पहुंचा था छत पे, खाना शाना खाया, साथ चाय पकड़ी और साथ ही छत पे निकल आया। मैंने बोला थोड़ा सा बाहर का व्यू कैप्चर किया जाए भाई साहब। इधर बताता जाऊँ कि कारोबारी और शुगली और मतलब नॉन कारोबारी में एक फ़र्क आज आपको मैं बताऊंगा थोड़ा सा। सबसे पहले तो चाय पींदे हो, आओ जी बिस्मिल्लाह। चाह नहीं तो जान भी कोई नहीं, अल्लाह की कसम है भाई। मज़े की बात है, इतनी गर्मी में भी जो बंदा चाय नहीं छोड़ सकता, लाल साहब भी वो मोहब्बत किड्डियां गूड़ियां करता उसी। इट्स मी ऑन ओनली माई तारीफ मी ओके। एक तो पहले नंबर के ऊपर बात आती है कि जब से पोल्ट्री इन शुगली अवाम के हाथों में चढ़ी है ना, तब से पोल्ट्री राज बड़ी जलील हो रही। बेसिकली जो कारोबारी बंदा होता है वो कारोबार आपका मतलब आपने करोड़ों रुपए लगा दिए, चलना कैसे है जब आपके पास लेबर ही नहीं होनी। मतलब लेबर मजदूर आपका वो मतलब राइट हैंड है। ओके, आपने करोड़ों रुपए लगा दिए,
आपके पास वर्कर होंगे, लेबर होगी तभी वो एक एक रुपया इकट्ठा करेगी ना। अंडे भाई साहब एक एक इकट्ठे करने, फिर उनको इकट्ठा करके डेली बेस पे देना, मतलब वर्कर होगा तो ये काम होगा ना। ये पाकिस्तान है, बाहर वाला मुल्क तो है भी नहीं कि सारा आप लोगों ने वो मशीनी काम लगाया हुआ है तो आपको लेबर की कोई ज़रूरत नहीं। तो यही सीन पार्ट है। जो कारोबारी बंदा है ना भाई साहब, वो अपनी लेबर की बराज बड़ी केयर करता है, लेबर की हर ज़रूरियात पूरी करता है। मतलब कोई भी उनके मुंह से निकलने वाली बात जो है ना वो पहले ही वो पूरी हो जाती है। तो जो होते हैं ना अनाड़ी और शुगली बंदे, उनको लेबर के साथ कोई गरज नहीं होता, उन्होंने सिर्फ अपने कारोबार को देखना होता है। तो कारोबार अल्हम्दुलिल्लाह दिन ब दिन वो प्रोग्राम बढ़ जाता है, बेड़ा गर्क हो जाता है। तो अभी यही सीन है। अभी हमारे एक शेड में मुर्गी जो है ना, मतलब वो थोड़ी सी डिस्टर्ब है क्योंकि मुर्गी ज़्यादा है, शेड में स्पेस थोड़ी सी कम है। तो यही चीज़ें इनको आज से 1 माह पहले का पता था कि हमें ये मसला आ सकता है, तब इन्होंने मतलब बड़ी अनगहली दिखाई, कोई काम न करवाया, ये ना किया, वो ना किया। तो अभी जब इनकी फट के गल में पड़ने वाली है, तो अभी इन्होंने वो हाल चाल मचाई हुई भाई साहब, हाल चाल भी इसी तरह मचाई, सिर्फ हाल चाल ही मचाई हुई। अभी भी इसके इतना ख़ास वो मतलब काम शाम कोई नहीं हो रहा, सिर्फ हाल चाल ही है, शुगल मेला ही है। आज जुमा था, तो आज के दिन में इन्होंने भाई साहब बोला है कि जो आपकी लेबर का काम है ना, मतलब मैं तो तुम्हें पता अल्हम्दुलिल्लाह वेरी इकल्ला बंदा आया है थे, मैं सीनियर आया हूँ, मेरे नीचे एक लेबर है, मतलब वो उनका ही सारा अमल है। तो मतलब उनसे ये आज का काम सारा होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। फिर जुमा भी छोड़ा, लेबर को तंग भी किया। मतलब बात करने का मकसद है भाई साहब के लेबर की ज़रूरियात, लेबर के साथ इखलाक के साथ पेश आना। लेबर का भी बड़ा वो क्या कहते हैं एक किरदार होता है, एक लेबर भी आपके कारोबार का हिस्सा होती है भाई साहब, समझा करो। तो बाकी कोई नहीं भाई साहब, अल्लाह पाक जब पैसा दे देता है ना बंदे को, तो बंदा अपनी औकात से बाहर हो जाता है। हकीकत बात है, ये आजमा चुका हूँ मैं अभी ये थोड़ी सी ज़िंदगी में ही। अल्लाह पाक से उतना ही पैसा मांगो कि आप अल्लाह को भी याद रख के साथ साथ चल सको। नाउज़ बिल्ला फ़िरौन ना बन जाओ दुनिया पे। तो बाकी की यार डेली बेस ते तुहानू आदे दुखड़े सुना भी देन। लेकिन भाई साहब जो मामलाती ज़िंदगी हो रहा है, अच्छी खासी ज़िंदगी जो है ना 3-4-5 साल जो है ना इंजॉय किए एक जगह पे रह के। मुझे लगता है जो मैंने 5 साल इकट्ठी ज़िंदगी इंजॉय करता रहा हूँ ना, वो वाली अभी जो है वो कसर नहीं कर रही है ज़लालत के साथ साथ। बाकी अल्लाह पाक मेरे हाल ते रहम करे, पीरा दुआ की करो कि मैंने तो कोई जवाल का टाइम चलता मैंने, पर अरूज और जवाल ज़िंदगी का हिस्सा है, इसमें आपको राज बड़ा सबक सीखने को मिलता है। तो फ़िलहाल तो सीखी जाने हैं पीरा, अल्लाह खैर रखे, दुआ करो। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह दिहाड़ी को धक्का लगाया हुआ है, जैसे ना जैसे, कैसे ना कैसे। देखो जी, सुबह होंगी फिर शाम का इंतज़ार करी है, शाम होंगी फिर दिन का इंतज़ार करी है। बस इसी कशमकश में दिन गुजर ही रहे हैं, टाइम पास हो ही रहा है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक बेहतरियाँ करेगा। तो अल्लाह तवक्कल पे छोड़ी हुई है, अल्लाह पाक कभी किसी बंदे को मायूस नहीं होने देता। पीरा इतने आके मोड़ जिस टाइम ही जलालत जली रही, उस टाइम फिर दिल ही सोचता है कि आधी रेड़ी भी हो ना, खुदा दी कसम आधा काम आधा ही होता है, इस वड्डा स्वाद ही कोई नहीं आधे काम के अलावा। मतलब जब इस तरह की जलालत झेलने को मिलती है, फिर अपने काम करने को दिमाग करता है, और मतलब अपना काम करने को दिमाग ख़राब होता है। मैं पता नहीं केड़ा पुट्ठा दे अल्फाज इस्तेमाल करता वरना दिमाग वेखो मेरे वो ही उड्डे बन भाई साहब। बाकी अभी मौसम इंजॉय कर रहा हूँ, चस्सा लै रहा मतलब, तो तुसी भी चस्सा लवो। गर्मी ठीक ठाक पै रही, आज तो सारा दिन जो है ना गर्मी वैसे भी कोई नहीं महसूस हुई, क्योंकि मालका ने इन्ना दिमाग ख़राब किया है, इन्ना पारा हाई किया होया। बाकी जोश और होश के नाखून लेते हुए दिहाड़ी रखा लाई जाने अल्लाह पाक खैर करे। बाकी तुसी कोई आपदा हिला की जाओ, अभी तक आपने यूट्यूब चैनल सबसक्राइब नहीं किया तो मारो सबसक्राइब, थोड़ा इधर ही पैसे होने शुरू होने कि मैं ना कोई किसी ने आकड़न जोगा हो जाए। तो अल्लाह सोने दे वाले, टेक केयर, गॉड ब्लेस यू all people, thank you so much for subscribe to my YouTube channel.